हजरत अली फरमाते हैं, हर चीज की ज़कात होती है और अक्ल की ज़कात यह है कि जाहलों के साथ गुजारा करना, बेवफा के साथ निभाना और उस शख्स के साथ ताल्लुक़ रखना जो तुम्हारे मयार पर नहीं, मगर तुम्हारा दिल उसके लिए तड़पता है और तुम उसे छोड़ना नहीं चाहते। याद रखो, खुद को मुरझाने मत दो। अगर तुम खुद नहीं रहोगे तो कुछ भी नहीं रहेगा। ये जिंदगी फजूल नहीं है कि उसे किसी वाक़िए के सुपुर्द कर दिया जाए। अगर तुम खुश रहोगे तो ये दुनिया भी तुम्हारे साथ मुस्कुराएगी।